आप अपनी कैट को बहुत ज्यादा खुश कर रहे हैं और आपको इसका अंदाजा भी नहीं है। यहाँ 5 चीजें हैं जो आप करते हैं और आपकी किटी की पूरी दुनिया बन जाती हैं। पहली, उससे मजेदार आवाज में बात करना। रिसर्चर्स ने पाया कि कैट्स आपके नॉर्मल वॉइस और उस खास टोन में फर्क समझ सकती हैं जो आप सिर्फ उनके लिए रखते हैं। वो बेबी टॉक सच में उनकी सबसे पसंदीदा आवाज है। दूसरी, उसके पास बैठकर खाना खाना। कैट्स सोशल ईटर्स होती हैं। जंगल में अकेले खाना खाने का मतलब खतरा होता है। जब आपकी कैट आपको पास में खाते देखती है तो उसे लगता है कि वो पैक का हिस्सा है। तीसरी, अपनी शीट्स हर दिन न धोना। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि उनकी कैट को सिर्फ नरम कपड़ा पसंद है, लेकिन असल में आपकी खुशबू उसे सुरक्षित महसूस कराती है। कैट की नाक हमारी नाक से 14 गुना ज्यादा तेज होती है। चौथी, उसे स्लो ब्लिंक करना। आपकी कैट जो धीरे से आधी आंख बंद करके देखती है वो एक किस होती है। जब आप भी ऐसा वापस करते हैं तो स्टडीज में पाया गया कि वो और ज्यादा रिस्पॉन्ड करती है। मतलब आप दोनों स्लो मोशन में प्यार की बात कर रहे होते हैं।